हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। इटा सकाल 8:30 बाजी। आम आज नास्ता घिने बिलती बहुत दिन पर बाहर नास्ता करूँ इटा कारण लॉकडाउन रे सब होटल माने बंद थिला। सब जिनिस खाऊलु लेकिन घरे बनिक खावा के पड़ूला, बाहरटा ना मिलू थाई। आउ इनके आसिक इटा आमर फास्ट बाहर नास्ता है। आउ इन इटा काना कहूली कि इनार समोसा देख बोली एटा मैं कहूली। हमें नास्ता नुस्ती कर सारू। गोटे पार्सल डिश थी गोटे मगई जे बाथरूम लगी। बाथरूम रे कॉर्नर लगवार लगे मगाई थी। ये 3टार सेट ऐसी बेले मोर 3टा बाथरूम अच्छे। 3 बाथरूम रे गुटे गुटे ही लगामी कारण आमर ऑलरेडी सब फिटिंग ही सारी बेले जगह 3टा लगे नेमे बेले ना हो एडजस्ट। तो ये लगे मुझे 3टा बाथरूम रे गुटे गुटे सिंगल लगामी। इटा केते बढ़िया देखा देख कोनर रे लगावार लगे ये मस्त अच्छे। मत तो बहुत भल लगला। सफे देखिले बगरे नेली सब के पलाली यहाँ आम रखी दौचे कारण यहाँ तार काम ना हुए। फिर हजबैंड निज टाइम देखिकी इटा करेंगे। यहाँ तो 9 बाइलान ड्यूटी जी से टाइम देखी देखी कर लगेदेवी फिटिंग करदेवी। इटा रातिर वीडियो है। राति आसिकी इटा फिटिंग करूँ ताकर जेन काम टे करवार थी सी ना कर शांति न लगे। टाइम ना देखन से काम करवार लगे निजर जेनटा रेस्पॉन्सिबिलिटी थी सी जिते टाइम देले भी से करसन बोले इटा फिटिंग करछन। इटा 3 बाथरूम फिटिंग करिछन। आम से झाड़ू जोड़ा लगाबार कि गोटे फिटिंग करवार कही इटा भी गोटे फिटिंग करिछन। ये बाथरूम रे देखो फिटिंग होची। भल लगा बोले लाइक कमेंट शेयर करो और चैनल की सब्सक्राइब करबो। इटा आम इन मी रखु दे घिनी गिरी थी। हमार बाबू आम बहुत पसंद करसी। आम देखले बहुत खुशी सी। आम सरी पहले खाना खावा ले बहुत नाटक करसी। दो टाइप रो एंतली गोटे छोटा छोटा और गोटे बड़ा बड़ा मैं धोईकी रखीनी। तापर रंधा बड़ा स्टार्ट करमी। मुई आम के रखी नेली टी गाधली कारण बहुत गरम लगुच न। तापर मैं रंधा बड़ा स्टार्ट कली। इटा मैं पणस घिनी थी 1/2 केजी से रांधुचे। यहाँ दे मैं तो गोटे रेसिपी पणसर शेयर कर सारी छे। इटा कुकर रे 1 सीटी देमी। नून आ हल्दी देनु 1 सीटी देमी आ बनामी। सेटा मैं डीप फ्राए करी बनई थी। इटा कुकर रे सीटी देकर बनौछे।
एटा मोर सीटी देलान तापर मैं टमाटर काटिकी रखीछे आ सुखा मिर्चा लहसुन आ अदा एतकी के मैं ग्राइंड करमी आ प्याज के मैं चॉप करके रखीछे ना बाटी चॉपिंग करीछे चॉपर यदि जन अच्छे नहीं करीछे। पणस तरकारी गोटे रेसिपी अलरेडी शेयर कर सारी इटा मुझे अलग डिफरेंट टाइप बनूचे जदि आपण मन को भल लगवा तो लाइक कमेंट शेयर करबो मोर चैनल के सब्सक्राइब करबो। इटा से मैं पिजन रोजेन गोटे चॉपरटे घिनी याद नहीं घिनी 6-7 मास लान मैं घिनी लेकिन बहुत रेयर यूज करसी। फास्ट मैं कढ़ई रे तेल देली तेजपत्ता देली तापर हल्दी टिके देकरी से प्याज के फ्राए करमी कसूरी मेथी भी टिके दीछे प्याज लाल ही फ्राए होला परे टमाटर लहसुन अदा और मिर्च के जन में ग्राइंड कर रखीछे सेटा के देमी। इनो पानी सुखी सारान इटा सुखा ही सारान एतकर मुझे मसला पाउडर मान को देमी। फास्ट मैं इटा दूचे धनिया पाउडर देली तापर गरम मसला मिर्च पाउडर देखिए मैं भल से घाटमी तापर मैं सी पणस के उबालिक रखीचे नमक और हल्दी देकरी सेटा के देदेमी बस सब्जी रेडी ही गला बहुत सिंपल है। मुझे भल लगा लाइक कमेंट शेयर करबो मोर चैनल के सब्सक्राइब करबो।